नमस्ते, मेरा नाम कवच है। मैं एक टेनिस कोच हूँ। आज मेरा दिन स्टार्ट हुआ सुबह 4 बजे से। उससे पहले उठ कर लिया मैंने ईश्वर का नाम, फिर किया प्राणायाम, उठाई अपनी बाइक और चल दिया अपने डेस्टिनेशन पर। वहाँ पहुँचकर मैंने की एक्सरसाइज। आज थोड़ा बारिश का मौसम था तो मुझे डर लग रहा था कहीं रास्ते में बारिश ना आ जाए और मैं भीग ना जाऊँ, क्योंकि मैंने आई डिडंट कैरी एक्स्ट्रा टी शर्ट विद मी। लेकिन बारिश नहीं हुई और आज का मौसम काफ़ी ठंडा था। अच्छा लगा, काफ़ी दिनों बाद गर्मी से राहत मिली है। वहाँ पर पहुँचकर मैंने सबसे पहले किए 2 अंडर स्किपिंग, उसके बाद किए मैंने पुशअप्स करने के बाद मैंने किए लंजेस के बाद मैंने किए स्क्वाट्स करने के बाद फिर से लंजेस और फिर किए मैंने, उसके बाद मैंने की सम एक्सरसाइज फॉर माई शोल्डर, फॉर माई चेस्ट, फॉर माई ट्राइसेप्स, माई बाइसेप्स। और उसके बाद थोड़ा सा किया मैंने बैक की एक्सरसाइज। और बैक की एक्सरसाइज करने के बाद मैंने फोकस किया अपने एब्स पर। उसके बाद मैंने किया प्लैंक के बाद थोड़ा सा सिटअप्स के बाद थोड़ा सा किया मैंने रेजिस। और उसके बाद मैंने किया हैंड स्टैंड पुशअप्स। आज थोड़ा मैं लाइट फील कर रहा था, आई डोंट नो व्हाई। कभी तो मैं ऐसा लगता है कि आई एम सो टायर्ड, कभी मुझे लगता है कि मैं वेरी एनर्जेटिक। उसके बाद मैंने फिनिश करने के बाद मैंने की स्ट्रेचिंग और आज का एक वर्कआउट फिनिश किया। उसके बाद मैंने उठाया रैकेट और चल दिया मैं अपने डेस्टिनेशन पर लेसन करने। वहाँ पर लेसन करने के बाद मैं फिर से वापस अपने काम पर पहुँचा। वहाँ पर जाकर मैंने कुछ छोटे मोटे काम किए। उसके बाद फिर से मैं बिजी हो गया। टीचिंग करने के बाद मैं फ्री हुआ। उसके बाद किया मैंने रेस्ट करने के बाद अब मैं कर रहा हूँ वीडियो एडिट। और आज मुझे एक्सरसाइज करते हो गए पूरे 93 डेज़। आई एम वेरी हैप्पी और आई एम वेरी प्राउड ऑल्सो कि मैं इम्प्रूव कर रहा हूँ। उसके लिए मैं आप लोगों का धन्यवाद देना चाहता हूँ और ईश्वर का भी धन्यवाद देना चाहता हूँ, जिसने मुझे इतनी शक्ति दी कि मैं रोज़ एक्सरसाइज करूँ। और मुझे फील हो रहा है कि हर नए दिन के साथ आई एम गेटिंग स्ट्रॉन्गर, आई एम गेटिंग मेंटली मोर स्ट्रॉन्गर। और मेरे अंदर एक्साइटमेंट रहता है कुछ करने का, कुछ बनने का। इसलिए आई एम वेरी हैप्पी दैट आई स्टार्टेड दिस। रोज़ नया, आई कैन सी दैट द न्यू वर्जन ऑफ कवच। तो आज के लिए बस इतना ही। कल फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्ते।